वेलकम बैक टू आवर चैनल राठौर फैमिली। उम्मीद करते हैं आप बहुत खुश होंगे और हम भी बहुत खुश हैं। आज हम आपको लेके आए वाराणसी, जो भगवान शिव की नगरी है। गंगा मैया की जय। ये सामने जो आप देख रहे हैं गंगा का घाट, गंगा का घाट वाराणसी पूरे भारत में सबसे ज़्यादा सुंदर घाट है। इसमें छोटे बड़े मिला के सभी 80 घाट है। मैंने रात को आपको दिखाए भी थे। जनरेटर स्टार्ट हो गया है। अब हम नाव से जा रहे हैं उस दूसरे किनारे पे गंगा के स्नान करने के लिए। ये गंगा मैया का क्या अद्भुत नज़ारा है। और ये सारा सामने 80 घाट, ये वहाँ से वहाँ तक पूरा 80 घाट। सुबह सुबह का समय बड़ा ही अच्छा लग रहा है। हवा चल रही है नाव के अंदर और बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। राजपाल जी दे रहे हैं, सूर्य देवता को नमस्कार कर रहे हैं, धन्यवाद दे रहे हैं, हे प्रभु। यहाँ पर सभी आदमी सुबह सुबह स्नान करने आए हैं, फिर मंदिर जाएंगे दर्शन करने के लिए। देखिए सभी, ये परिवार है कोई, ये भी स्नान कर रहा है। सभी मेरे साथ बोले एक बार, नदियाँ चले चले रे धारा, वो नदियाँ चले चले रे धारा, चंदा चले चले रे तारा, तुझको चलना होगा, तुझको चलना होगा। यह आ गया किनारा। अब हम किनारे पे उतर के दर्शन करने के लिए जाएंगे काशी विश्वनाथ मंदिर के। और जो आप कॉरिडोर देख रहे हैं, नया कॉरिडोर बनाया है घाट से सीधा विश्वनाथ मंदिर तक, और इसी से जाएंगे हम। ये यहाँ मंदिर के बाहर ही मानसरोवर घाट के ऊपर ये लॉकर हैं, निःशुल्क लॉकर की सुविधा है। आपको अपने मोबाइल और कीमती सामान यहाँ रख सकते हैं। और ये काफ़ी अच्छा बनाया गया है गवर्नमेंट की तरफ से। यहाँ भगवान की मूर्ति है, व्यास भवन सामने, और ये मंदिर जाने का रास्ता सामने। मंदिर, भव्य मंदिर आपको दिख रहा होगा। मंदिर परिसर, शंकराचार्य चौक, प्रांगण, भीमाशंकर अतिथि गृह, ये इधर हैं। और ये यहाँ एक मंदिर बनाया गया है। रास्ता जाता हुआ काफ़ी लंबा कॉरिडोर है। ये सीधा शमशान घाट से आके और भगवान के विश्वनाथ मंदिर की तरफ तक जाता हुआ। और आप सामने देख रहे होंगे सोने का एक मंदिर दिखाई दे रहा है। ये ही भगवान विश्वनाथ का मंदिर है। ये मंदिर तक तो मोबाइल नहीं ले जाने दिया जाएगा, लेकिन मैं आपको यहीं से दिखा देता हूँ, बाकी आगे आपको नहीं दिखा पाऊँगा। ये सारा कॉरिडोर बाहर का, ये पीछे ऐसे है, और ये इस तरीके से सब, ये पीछे मंदिर हैं। बहुत ही सुंदर कॉरिडोर बनाया है। सामने भगवान विश्वनाथ का मंदिर है, हम इसमें दर्शन करने के लिए जा रहे हैं। तो मैं आपको अंदर ले जाना, मोबाइल मना है, तो आपको दर्शन नहीं करा पाऊँगा अंदर के। ये काशी विश्वनाथ मंदिर के अंदर माँ भारती की मूर्ति बनाई गई है, और बड़ी भारत का झंडा है माता के पास, माँ भारती की मूर्ति, भारत का नक्शा, और ये मंदिर। और मेरे जो सामने है वो बिल्कुल गंगा का नज़ारा घाट का, ये आप सामने देख भी रहे हैं गंगा मैया का नज़ारा। और मेरे बिल्कुल पीछे इस तरफ आप देख रहे हैं काशी विश्वनाथ मंदिर। ये सारा काशी विश्वनाथ मंदिर का प्रांगण है। यहाँ से आप अंदर की तरफ एंट्री लेंगे, और अंदर आप लॉकर, अगर जो आप यहाँ बाहर भी रख सकते हैं, लेकिन वो ज़्यादा महंगे होते हैं। अंदर मंदिर के परिसर में भी लॉकर हैं, आप वहाँ अपना सामान, कीमती सामान कोई भी रख सकते हैं। हमने यहाँ बाहर रख दिया था, तो अब हम अंदर देख के आए, तो मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ, अंदर भी रख सकते हैं। इसके अंदर दर्शन किए माँ अन्नपूर्णा के, नंदी के, माता पार्वती के, गणेश देवता के, और यहाँ
यहाँ की एक ख़ास बात मैंने देखी कि यहाँ ज्ञानव्यापी का जो मामला चल रहा था बहुत दिनों से, वो यहीं पर है और उसके भी दर्शन किए हमने। तो मैं अपने आप को बड़ा ही धन्य समझ रहा हूँ। आज सोमवार का दिन, गुरु पूर्णिमा, 2 पर्व बड़े अच्छे पड़े हैं और मैं भी बड़ा खुश हूँ। आज भगवान शिव ने सोमवार के दिन और गुरु पूर्णिमा के दिन अपने दर्शन कराए हैं। तो यहाँ बहुत भीड़ है, लोग अपनी मनोकामना लेके आए हैं। मैंने भी मनोकामना मांगी है भगवान से अपने बच्चों के लिए। तो सब यहाँ मनोकामना मांगने ही आते हैं, भगवान सबको देते भी हैं। और ये मोक्ष मिलता है यहाँ आकर। मेरे पीछे जो स्टैचू देख रहे हैं, ये महारानी अहिल्या देवी होलकर, जिन्होंने इस मंदिर को बनवाया और मंदिर बनाने में बड़ा सहयोग किया, ये उनकी मूर्ति है। अभी हम जाएंगे काल भैरव के दर्शन करने के लिए, बटुकनाथ भैरव। इनको यहाँ का कोतवाल बोला जाता है। मंदिर के बाहर यहाँ ये स्टॉल दुकानें हैं, आप यहाँ अपने मनपसंद का खाना खा सकते हैं। अभी मैं भी दिखाऊंगा आपको वहाँ क्या क्या है और खाएंगे। यहाँ पर रेस्टोरेंट हैं बड़े अच्छे अच्छे, यहाँ लोग बाग बैठे हुए हैं। और ये मिठाई की दुकान है, ये मिठाई की दुकान है। यहाँ सब तरीके का, यहाँ डोसा, खाना, थाली, आपको सब कुछ मिल जाएगा। आपको जो पसंद है तो सब कुछ मिलेगा यहाँ खाने का। तो ये दोस्त साथी यहाँ हमारे लिए आज हम डोसा खा के एंजॉय करेंगे। ये भी खा रहे हैं और मैं भी खाऊंगा। अब काशी के जो कोतवाल बटकनाथ भैरव के दर्शन के लिए जा रहे हैं। और यहाँ काशी में गलियों गलियों में मंदिर है, तो आप अपनी गाड़ी से नहीं आ सकते। मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, आप छोटे रिक्शा या पैदल चल के यहाँ आ सकते हैं। यहाँ से विश्वनाथ मंदिर से बटकनाथ भैरव मंदिर का आधा किलोमीटर का रास्ता है इन गलियों से। ये प्रसाद फूल ले लिया और मंदिर के लिए चलेंगे। अभी मंदिर मार्ग में भीड़ बहुत ज़्यादा है, लाइन भी लंबी लगी हुई है। मेरे पीछे देखिए भीड़ है। ये मंदिर है, इधर बड़ी दिक्कत है, यहाँ परेशानी है। और मैं भी लाइन में आ गया क्योंकि मेरे दोस्त ये लगे हुए थे यहाँ लाइन में, तो मेरा नंबर आ गया। ये पहले से 1 घंटे पहले से लगे हुए थे यहाँ। काशी के कोतवाल भैरवनाथ जी का मंदिर, ये तिलक लग गया मुझे, अभी इस भाई ने लगा दिया है। यहाँ त्रिपुंड का है ये तिलक। है भैरव बाबा मंदिर, काशी के कोतवाल काशी की रक्षा करते हैं। ये देखिए शंकर भगवान, नंदीश्वर भगवान और काल भैरव और उनके वाहन शुक्र। ये कह रहे हैं कालों के काल महाकाल, काशी के कोतवाल के यहाँ तेल 7 बार के अपने यहाँ चढ़ाया जाएगा तो आपके सब संकटों का निवारण हो जाएगा। सामने बटक भैरव का ये मंदिर है। अभी अंदर मंदिर में वीडियो बनाने देंगे तो ठीक है, नहीं तो मैं आपको यहीं से दर्शन करा रहा हूँ। ये झंडा ऊपर तक। यह गर्मी बहुत ज़्यादा आज, और गर्मी की वजह से सारा शरीर पसीनम पसीने है। सामने बटक भैरव का ये मंदिर है। अभी अंदर मंदिर में वीडियो बनाने देंगे तो ठीक है, नहीं तो मैं आपको यहीं से दर्शन करा रहा हूँ। दिन के सुबह के 11 बजे हैं अभी, और हमने लगभग सभी मंदिरों के दर्शन कर चुके हैं। हम भैरव मंदिर के दर्शन बाकी थे, ये भी हो जाएंगे। अब प्लानिंग करेंगे कहाँ जाना हमें आगे की, तो आपको बताऊँगा मैं कहाँ जाएंगे। पीछे देख रहे हैं आप, भीड़ बहुत ज़्यादा, अभी लाइन लंबी लगी हुई है। और आप जब भी आएँ तो सुबह जल्दी उठें, गंगा में स्नान करें। सबसे पहले काशी विश्वनाथ मंदिर के दर्शन करें, उसके बाद आप बटक भैरव आ जाएं और अन्नपूर्णा माता के मंदिर के दर्शन करें। अगर सुबह जल्दी नहीं उठेंगे तो आपकी प्लानिंग फेल हो सकती है। ये भैरव मंदिर के बिल्कुल बाहर सीताराम मंदिर, भगवान राम, सीता, लक्ष्मण और हनुमान जी विराजमान हैं। मंदिर के बाहर से भी प्रसाद ले सकते हैं। और ये धागा जो मैंने लिया है मेरे हाथ में, ये धागा काला धागा, और ये काला धागा और लाल धागा ये चढ़ते हैं। यहाँ मंदिर का प्रांगण है, घंटे लटके हुए हैं और आगे भगवान जी की मूर्ति है। आप देख पा रहे हैं तो भैरव बाबा के ये दर्शन है। नहीं देख पाएंगे अपने आप को गए हैं। और मंदिर से ये हमें माला मिली है, जो हमने जो भेंट की वही हमें वापस दे दी। 11 बजे से आरती शुरू हो जाती है।
और फिर मंदिर बंद हो जाते हैं, फिर शाम को 3 बजे ही खुलेंगे। उम्मीद करते हैं आपको हमारा वाराणसी का ये व्लॉग बहुत पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।